हाँ जी। फिर ये कैसे कर रहे हैं मंदिर में? ऐसे करते हैं। हो गया भाई, लड़के को लगते ही ससुराल में। भाई पहले जमाने में गाड़ी मोटर थी भाई, ऐसे नहीं थी। और ससुराल जूम करो, जाओगे जूम करो, जूम करो। भाई, कैसे आओगे जूम करो, ससुराल? ऐसे ऐसे घर वाली को लेने, बीवी को लेने। भाई ताली बजा दो बच्चों। अब शाहरुख खान ससुराल जा रहा है। ससुराल जा रही है दुल्हन को लेने। भाई ससुराल में आ गए मेहमान आदमी, मेहमान आदमी होते इसके पीछे पड़ेगा वैसे नहीं। अभी ऑटो के पीछे पड़ गया। ऑटो वाला इतना तेज लगाए मुझे नहीं भाई। और मेहमान आदमी होते हैं, कुर्सी पर बैठते हैं। कुर्सी लगा के देखिए, बैठ जा। ओए पकौड़ी लाल, ये कुर्सी हमने लगाई है, बैठ जा। ओहो नाराज हो गया। सारे बच्चे बोलो शाहरुख खान कुर्सी पर बैठ जाओ। बैठ जा भाई, शाहरुख खान बैठ जाओ। ओहो नाराज हो गया। सारे बच्चे बोलो अंकल जी कुर्सी पर बैठ जाओ। बैठ जा भाई, पहलवान जी बैठ जाओ। तुझे कसम है तेरी घरवाली की कुर्सी पर बैठ जा। तुझे कसम है अड़ोसी पड़ोसियों की, बैठ जा। तुझे कसम है तेरे माँ बाप की, गंगे बैठ जा। नहीं बैठ रहा। और तुझे कसम है तेरी छोटी साली की, जो चलती है। छोटी साली के नाम से लड़का हंस रहा है। स्माइल। एक बात बताओ आपको, ये प्यारा नहीं लगता? ये घर वाली प्यारी नहीं है? नहीं है। अड़ोसी पड़ोसी, नहीं माँ बाप नहीं। और छोटी साली। छोटी साली ज्यादा प्यारी। प्राण के खिलाती है, मिठाई खिलाती है, रसगुल्ले खिलाती है, भैंस का गोबर खिलाती है। और रानी मुखर्जी को लेने आयो, लेकर जाओगे? चली जा भाई रानी मुखर्जी। भाई लड़का आया है आपको लेने के लिए आया, और जाने की तैयारी कर लो। नहीं